ਸਰਕਾਰ ਸਿਗਰਟ ਲਾਇਆ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਪੱਕਾ ਜੀ? ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਾਦਾ ਪੱਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਕਿਧਰ ਸੇ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, 4-5 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਛਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋ ਸਰ। ਨਾਮ ਹੈ ਸਾਈ ਮਸਕੀਨ ਬਾਬਾ ਟਲ ਤੋਂ ਪੱਕੀ ਪਕਾਈ ਕਾਲ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੁਰਸੀ ਬਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਕਾਰੀਆਰਾਂ ਕੋਲ ਜਾਣਾ, ਇੰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਲਓ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਸੋਣਾ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕੰਧ ਵਿੱਚ ਹੈ ਵਾਲੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਅੱਜ, ਇਹ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਜੀ? ਜੀ ਇਸਲਾਮ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਡਾਲਦੀ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਦੇਰ ਦੀ ਡਾਲੀ ਹੈ। ਨਮਾਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਨਮਾਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਪੜ੍ਹੀ? ਹਾਂਜੀ। ਪਤਾ ਡੰਗਰਾਂ ਨੂੰ ਐ ਬੰਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ 40 ਸਾਲ ਕੀ ਹੈ ਪਤਾ ਜੀ, ਕੋਈ ਚਲਾ ਲਓ। ਡੰਗਰਾਂ ਨੂੰ ਬੰਨੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਡੰਗਰਾਂ ਨੂੰ ਬੰਨੀਆਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਡੰਗਰ ਸਮਝ ਲਓ। ਆਪਕੋ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਤੀ? ਆਪ ਯਹਾਂ ਪੇ ਡੋਂਗਰ ਚ ਆ ਰਹੇ ਹੈ? ਗੌਰਮੈਂਟ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮਸਜਿਦ ਹੈ, ਖਾਨਾ ਖੁਦਾ ਨਾ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਤੂੰ ਬਹਿ ਕੇ ਭੰਗ ਪੀਨਾ, ਅੱਗੇ ਬਹਿ ਕੇ ਤੂੰ 2 ਨੰਬਰ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਹੁਣ ਮਸਜਿਦ ਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਸ਼ਰਮ ਕਰ। ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਮੈਂ ਹੂੰ ਅਕਸਰ ਅਕਮ ਇਸ ਬਾਰ ਨਹੀਂ ਬੱਟੀ ਔਰ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਂ ਦੇਖੋ ਟੀਵੀ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਇੱਕ ਆਜ ਹਮ ਆਏ ਇੱਕ ਐਸੀ ਡੋਂਗੀ ਬਾਬੇ ਕੇ ਪਾਸ ਔਰ ਜੋ ਦਾਵੇ ਕਰਤੇ ਹੈ ਜਨਾਬ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਆ ਹਾਲ ਹੈ, ਚਲੇ ਗਏ ਦੇਖ ਕੇ? ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਆਪਕੇ ਪਾਸ ਆਏ, ਆਪ ਨਿਕਲ ਗਏ ਹੈਂ? ਨਾ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਆਪਕੇ ਦਰਬਾਰ ਆਏ ਆਪਕੋ ਮਿਲਨੇ ਕੇ ਲਈ ਔਰ ਆਪ ਦੇਖ ਕੇ ਭਾਗ ਗਏ ਹੈਂ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸੋਚੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਆਪਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ, ਸੇ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਦੇ ਆਪਕੋ। ਨਹੀਂ ਆਪ ਦੇਖ ਕੇ ਭਾਗੇ ਨਾ? ਤੋ ਆਪ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਤੋ ਬੜੇ ਮਜ਼ੇ ਸੇ। ਹੋਰ ਸੁਣਾਏ ਕੈਸੇ? ਮੈਂ ਸੋਨੇ ਲਗਾ ਹੂੰ। ਸੇਹਤ ਵਗੈਰਾ ਕੈਸੀ? ਠੀਕ ਹੈ। ਸੇਹਤ ਵਗੈਰਾ? ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। ਕੈਸੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੈ? ਅੱਲਾ ਦੀ ਬੜੀ ਰਹਿਮਤ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਰਕਾਰ ਕੋ ਫੈਜ਼ ਲੈ ਆਈਏ ਅਸੀਂ ਜਨਾਬ। ਫੈਜ਼ ਹੀ ਅੱਲਾ ਕਾ ਹੈ। ਹੋਰ ਸੁਣਾਏ? ਸਾਡੇ ਪਾਸ ਤੋਂ ਫੈਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਅੱਜ ਉਧਰ ਹੀ ਚਲਦੇ। ਇਹ ਦੇਖੇ ਜੀ, ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੇ ਡੇਰੇ ਸੇ ਉਠਾ ਕੇ ਅਭੀ ਹਮ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹਮੇ ਲੈ ਆਏ ਹੈਂ। ਹਮ ਐਸੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਹੈਂ, ਭਾਗ ਕੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕਿਸੀ ਸੇ। ਤੋ ਵਹਾਂ ਪੇ ਚਲਤੇ ਹੈ ਨਾ ਸਰਕਾਰ? ਕੋਈ ਬਾਤ, ਹਮ ਇਧਰ ਬੈਠ, ਇਧਰ ਬੈਠ ਜਾ, ਚਲੇ ਸਰਕਾਰ ਕੇ ਪਾਸ, ਇਧਰ ਬੈਠ ਜਾਤੇ ਨਾਜ਼ਰੀਨ। ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਉਧਰ ਚੱਲਨੇ ਆ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਧਰ ਹੀ ਬੈਠਣਾ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੇ ਅੱਡੇ ਤੇ ਚੱਲ। ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਰਾਤ ਕੋ ਜਾਗਦਾ ਹਾਂ, ਦਿਨ ਕੋ ਵੀ ਜਾਗਦਾ ਹਾਂ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਸੋ ਇਸ ਲਈ ਬਾਈ ਧੁੱਪ ਸੇਕੂੰਗਾ ਜਾਂ 10 ਮਿੰਟ ਲੰਮਾ ਪਾਉਂਗਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੋਸ਼ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਸਰਕਾਰ ਸਿਗਰਟ ਲਾਇਆ ਜੀ? ਹਾਂਜੀ ਪੱਕਾ ਜੀ? ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਾਦਾ ਪੱਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਕਿਧਰ ਸੇ ਮਿਲ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, 4-5 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਛਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਏ? ਮਿਲਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਭੀ ਮੇਲਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੱਸੋ। ਹਮ ਵੀ ਜਾਏਂਗੇ। ਨਾਮ ਦੱਸੋ ਸਰ। ਨਾਮ ਹੈ ਸਾਈ ਮਸਕੀਨ ਬਾਬਾ ਟਲ ਤੋਂ ਪੱਕੀ ਪਕਾਈ ਕਲ। ਬਾਬਾ ਟਲ ਤੇ ਪੱਕੀ ਪਕਾਈ ਕਲ? ਬਾਬਾ ਗੁਲਾਬ ਸ਼ਾਹ ਸੇ ਹਮ ਆਏ ਹੈ ਇਧਰ ਸ਼ਹਿਰ ਸੂਲਨਗਰ ਸੇ। ਸ਼ਹਿਰ ਸੂਲਨਗਰ ਸੇ? ਹਾਂ, ਦਰਿਆ ਚਨਾਬ ਸੇ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਅਭੀ ਯਹਾਂ ਪੇ ਜੋ ਆਸਥਾਨਾ ਟਾਈਪ ਬਣਾਇਆ ਹੁਆ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਚਲੇ ਜਾਏਂਗੇ। ਕਬ? ਮੈਂ ਨੇ ਕੋਈ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ 10 ਦਿਨ ਦੇਣਗੇ। ਹੋਰ ਕਬ ਸੇ ਯਹਾਂ ਪੇ? ਇਹ 24 ਦਿਨ 25 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਦਮਦਰੂਦ ਵੀ ਕਰਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜੀ? ਦਮਦੂਮ ਤੋਂ ਅੱਲਾ ਕਾ ਹੈ ਤੇ ਹਮ ਤੋ ਮੱਚ ਕੀ ਖਾਕ ਦੇਤੇ ਹੈ। ਅੱਛਾ, ਤੋ ਸ਼ਫਾ ਹੋ ਜਾਤੀ ਹੈ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਛ ਆ ਕੇ ਸਰ। ਕਿਆ ਬਾਤ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਦਮ ਅੱਲਾ ਕਾ ਹੀ ਹੈ ਬਸ। ਦਮ ਕਰ ਦੇਤੇ ਨਾ? ਦਮ ਅੱਲਾ ਕਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ ਭਾਈ, ਅੱਲਾ ਕਾ ਤੋ ਹੈ, ਕਰ ਦੇਤੇ। ਹਾਂ, ਦਮ ਅੱਲਾ ਕਾ ਹਮਾਰਾ ਨਹੀਂ ਦਮ ਹੈ ਭਾਈ। ਹਾਂ, ਦਮ ਵਾਲੇ ਹੋਤੇ ਤੇ ਘਰ ਮੇ ਬੈਠ ਜਾਤੇ ਹਮ। ਇੱਧਰ ਵੀ ਮਜ਼ੇ ਸੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਆਰਾਮ ਸਕੂਨ ਸੇ। ਉੱਧਰ ਦੋਬ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਇੱਧਰ ਆ ਗਏ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਨਹੀਂ, ਉੱਧਰ ਵੀ ਤੋ ਜੋ ਆਪਨੇ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਮਜ਼ੇ ਸੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ। ਉਹ ਤਾਂ ਹਮਨੇ ਆਸਥਾਨਾ ਬਣਾਇਆ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਾ। ਅੱਛਾ, ਸਰਕਾਰ ਤਬਲੀਗ ਚ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ? ਤਬਲੀਗ ਹਮਨੇ ਕਦੀ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰੇ। ਤੂੰ ਆਪ ਵੀ ਤੋ ਮਸਜਿਦ ਵਾਲੇ ਆਪ ਵੀ ਤੋ ਮੌਲਵੀ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਆਪ ਵੀ ਤੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੈ, ਦਰਵੇਸ਼ ਬੰਦੇ ਜੀ ਹਮ। ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਹਮ ਬੰਗੇ ਪੀਣੇ ਵਾਲੇ ਦਰਵੇਸ਼ ਹੈ, ਬੰਗੋ ਪੀਣੇ ਵਾਲੇ। ਭੰਗ ਪੀਣੇ ਵਾਲੇ? ਜੰਗਲ ਵਾਲੀ ਜੋ ਭੰਗ ਹੋਤੀ ਹੈ ਵੋ ਹਮ ਪੀਤੇ ਹੈ। ਹਮਨੇ ਕਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨਾ ਹੈ? ਤਬਲੀਗ ਤੋ ਅੱਲਾ ਕੀ ਹੈ? ਇਸਲਾਮ ਮੇਂ ਸਲਾਮ ਤੋ ਯੇ ਹੈ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਇਸਲਾਮ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲਿਲ੍ਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਬਾਤ ਦਾ ਸਰਕਾਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕੁਰਸੀ ਬਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਕਾਰੀਆਰਾਂ ਕੋਲ ਜਾਣਾ, ਇੰਨਾ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਾ ਲਓ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਸੋਣਾ।
लाहौर शहर में मेले देखते हैं सारे मेले हम देखते हैं कोई गलत बात है तो गवर्नमेंट हमें पकड़ ले। सरकार मैं दसो नमाज केड़ी केड़ी पढ़ते हो? नमाज पांच नमाज है। तुसी केड़ी पढ़ते हो? मैं तो नमाज इशक की पढ़ता हूँ। इशक दी नमाज पढ़ते हो? इशक की नमाज पढ़ता हूँ बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के। इशक दी तो पढ़ लो, माज को मेरी तो सुन लो ना, मैं चलाता हूँ तो माज के पास ही बैठता रहता हूँ, समझे? मेरी तो ये नमाज ही है, मेरे पीर मुर्शिद की यही नमाज है। फ्रॉड किया किसी को होते ही है ना, किसी 50 रुपए मुझे दिए है मैं उसको 500 रुपया दूंगा। ये कड़े हैं, ये मेरे मुर्शिद की है, मैंने डाल ली है। लम्हा फिक्रिया नहीं है बाबा जी? लम्हा कुछ भी नहीं फिक्रिया। लम्हा फिक्रिया नहीं, लम्हा फिक्रिया कुछ भी जानते हो? तुसी कह रहे हो मेरे को जनाब भंग दा पूछना है, पूछ लो। तुमने बोला नमाज दा नहीं पूछो। तुमने बोला चल मौलवी को जाओ। आओ खड़े हो, खड़े हो, खड़े हो। मैं तुहाड़े इश्क दीआं रकातां दसां की ने? सुबह टाइम तुसी उठना है, उठ के मुँह हाथ नहीं धोना, ठीक है? जंगल पानी नू जाना है, आना है, रंगबाजी करनी है, बूटी पीनी है, नशा तमाशा करना है, आवाम नू फुद्दू बनाना है, बह जाना है। फुद्दू किसे ने पैसा दिया? मुसलमान हो ना, मुसलमान हो ना, ते अपने इश्क दियां रकातां दसो। अल्लाह नू क्यों भुलदे हो पे? नहीं पता इनको। अल्लाह नू क्यों भुलदे हो पे? ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं। गलत बातें क्यों करते हो पे? ये लोगों को गुमराह कर रहे हैं। ओ भाई जान, मैं कहता हूँ कि ये लोग आके कह देते हैं ना कि मैं फलाने दरबार पे ये कर रहा हूँ, मैं फलाने दरबार पे ये कर रहा हूँ। और भाई दरबारों पे आप आ रहे हो तो अल्लाह को क्यों बोलते जा रहे हो आप लोग? गुलाब शाह से आया हूं, मैं झूठ मार। वो तो भाई आप बाबा गुलाब शाह से आए हो, आपके बाबा गुलाब शाह ने आपको ये बताया कि आप नमाज ना पढ़ो? दीन को तो इन लोगों ने मजाक बनाया हुआ है कि जब अल्लाह कहता है कि कुरान के अंदर साफ साफ लिखा हुआ है कि आप लोग दरबारों पर जाते हो, इन लोगों ने तो साफ मुकर जाना कियामत वाले दिन। अल्लाह हम तो तेरे बंदे हैं, हमें क्या पता कि हमारे जाने के बाद ये लोग क्या करते रहे? इनका हिसाब इनसे लो, हमारा हमसे लो। साडा सामने अल्लाह ने लेना है, बाबा जी तुमने लेना है तो गवर्नमेंट सानू अंदर कर देवे। गवर्नमेंट की तो बाबा जी बात ही नहीं है। बाबा भाई पे कॉल कर रहे हैं हम। हां गवर्नमेंट भाई पे कॉल कीजिएगा बाबा जी। गवर्नमेंट की तो बात, बाबा जी चलो आस्थाने चलिए, उठो शाबाश, आइयो चलिए आस्थाने, उठो उठो शाबाश, आइयो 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 बाबा जी आइयो आइयो। ये जी ये जब मैं इधर से ये जो मेरे आधार है, मैं तो माल जब खेलता हूँ ये मेरे पास होता है, ये मेरी ये नौबत है बाबा गुलाब शाह की। नौबत पाइया ये पता है ये किन्ना बनी दी? ये मैंने डाली है। पता नहीं ये पहनते कौन? मुझे किसी ने दी है, सरकार ने तो मैंने डाली है। तुसी पांदे? ये मैं आज की नहीं है, पता डंगर बनी बाबा जी, ये मेरे को 40 साल की है। पता ये चला रहा डंगर बनी डंगर बनी होंगे, मैंने भी डंगर समझ लो बाबा जी। सरकार है, हम बाबा नौकर हैं सरकार के। ये माच है मौला अली का माच है, मैंने इधर हुसैन की सफ डाल दी है। मैं इधर रेलवे पे बैठी हूँ गवर्नमेंट में जगह में, गवर्नमेंट की जगह है, इधर मैं बैठा हूँ, मुझे इधर 5 दिन हो गए हैं। हाँ सरेआम मैं बैठा हूँ, कोई लोक के नहीं बैठा, कोई कमरे में नहीं बैठा हूँ। ये लम्हा है फिक्रिया नहीं है मुसलमान वास्ते ते साडे वास्ते? मसलन ए जेड़ा ढोंगर च आया ये, तुसी ते डोंगी बाबा हो, मैं तानू कहंगा डोंगी बाबा। अच्छा ठीक हो गया, ते तू अंडंग क्यों नहीं बजदा पिया जी? तुसी डोंगी बाबा? मैं तो डंग हूं, डंग मार ऐसी बातें तो ना करनी चाहिए। नहीं पता पीछे कर लो। हां जी जूती ए वजू वजू दियो बाबा जी, गल सुनो इधर आओ, इधर इधर आओ, गल सुनो। ओ बाबा जी गल सुनो इधर आओ, उन्हां नू कुछ ना कहो, इधर आओ। वन फैब ते करो भावे चन फैब ते करो भावे चन फैब ते करो। हां जी कोई खतरा नहीं। अच्छा जी किसी का खौफ नहीं? बाबा चोर है हैं या डकैत है? भंग तो चेक कराओ हजरा, भंग कोई नहीं हमारे पास, खत्म हो गया। हमने पीती नहीं, 2 दिन हो गए नहीं मिली, नहीं बाबा मिली नहीं, 2 दिन हो गए नहीं मिली। हां 2 दिन नहीं मिली, मिलती होती तो तुझे पिला देता। मैं पीछे कर देता, ये खुद वजू चो जूती उतार लो, वजू चो जूती उतार लो। वजू किता है ये मेरे? वजू किता है बाबा जी? ये माच तो है ना, माच दे प्लीत में पहली का माच तो है, प्लीत कौन सा हूं? प्लीत ही हो, मेरीयां कच्चा वडियां ने को मैं पाकी का गंदी रखी है कि मैं मुसलमान नहीं हूँ। ये मैं साफ सुथरा हूँ,
साफ सुथरा तुम गंदे करते कहते हो। वजू कितना है ये? बाबा जी वजू है मेरा, मेरा 24 घंटे वजू होता है मौला अली के माथ पे। मैं गंदा होते ही नहीं हूँ, और मेरा वजू है 24 घंटे। मैं मौला अली के माथ पे बैठ तो सारी मेरी गुजर, मैं इधर ही बैठ दूँ। खुदा दा खौफ करो बाबा जी, लोकानु गुमराह कर रहे हो, छोड़ किसको गुमराह किया है, कोई किसी को बोलो ना, लोग देख के ना पता नहीं कईयां दा ईमान डोल जांदा। बाबा जी कोई इधर आ जाए, किसी ने 50 रुपए दिए, 500 रुपया ले ले, किसी से फ्रॉड किया तो डबल फ्रॉड उसको दूंगा। और मैंने सारी उम्र ना अपने बच्चियों की कमाई कमा के इधर लगा रहा हूँ। मैं किसी से रुपये 10 भी नहीं मांगता हूँ, ना किसी दुकान से मांगता हूँ। कोई बता दे, कुछ भी नहीं मेरा, कुछ मैनू कुछ भी नहीं आऊंगा, मैनू कुछ मेरी पैदल सफर हूँ मैं। नमाज नमाज तुसी पढ़ लिया जे साडी, असि अपना हिसाब देना, तू अपना देना बाबा। उन नेक अल्लाह के जो बुजुर्ग है उनको आप जो है ना ये बदनाम कर रहे हैं, ये चीजें आप मच मच है यहाँ पे, मच है क्या ये मच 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 बनाया? हाँ जी मैंने बनाया। क्या मच मच बाबा जी, ये क्या मच गई हुई? तुझे की अपना क्या ये मच मच आपने लगाई हुई है? नहीं ये क्या मच मच बंदे, आपको नमाज नहीं आती? हाँ आप यहाँ पे डोंगरे जा रहे हैं, फांसी दे दो, फांसी दे दे, वन फाइव पे कॉल करें, नहीं आती नमाज ना थे। ये इधर आए, इधर आए, इधर आए, इधर आए, इधर आए, ये इनको डिफेंड कर रहे हैं, इधर आए इधर साहब। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी हाँ जी साहब, क्या कह रहे हैं आप? कुछ भी नहीं कह रहे आप, झगड़ा क्यों कर रहे हैं? हम तो कर रहे भी उनको, आप उनको डिफेंड कर रहे हैं, आप डिफेंड कर रहे हैं, असली काल नहीं कर रहे, आप डिफेंड हैं उनको कि उन्होंने दोस्त पारी बस क्यों में किने ओ पढ़िया लिखिया वा सच्ची तरह दसन ने आल पढ़ने ही गल करदे नाल कि नु ओ सानू सुनांदे तुहाडे नाल ही झड़ी पढ़दे कठे पढ़दे रहे हो तेरा की मतलब नहीं कठे पढ़दे रहे हो कठे पढ़दे रहे हो ਉਹ ਨੰਗਾ ਨੇ ਬੱਚਾ ਵਾ 2 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਲੱਗ ਰਹਿਣ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੋਕਿਆ ਨਹੀਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ ਦੋਸਤ ਪਾ ਰਹੇ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਚਸ ਪੀ ਰਿਹਾ ਕਿਹੜੀ ਬੂਟੀ ਪੀ ਰਿਹਾ ਕਿਹੜਾ ਗੱਲ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਮਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵਜ਼ੂ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਬੰਦੇ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਗਲਤ ਵੇਖਿਆ ਉਹਨੂੰ ਗੁਮਰਾਹ ਕੀਤਾ ਕਿਹੜੀ ਬੂਟੀ ਪੀ ਰਿਹਾ ਕੋਈ ਚਸ ਪੀ ਰਿਹਾ ਖੁਦ ਕੀ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਖੁਦ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਬਾਕੀ ਮੇਰੀ ਸਾਹ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦਾ ਕਲਮਾ ਮੈਂ ਪੜਿਆ ਕਿਹੜਾ ਮੈਂ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਦਮੀ ਬਤਾਏ ਨਾ ਕਿ ਬਾਬੇ ਨੇ 500 ਰੁਪਇਆ ਲਿਆ ਫਰਾਡ ਲਿਆ ਜਾਂ ਮੰਦਰ ਹੋ ਜਾਏਗੇ ਮੈਨੂੰ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਰਕਤਾਂ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਮੌਲਵੀ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛਣਾ ਤੁਮਨੇ ਹਲੋ ਯਾਰ ਇਹ ਹਾਲ ਜੇ ਦੱਸੋ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੁੱਤੀ ਪਾ ਕੇ ਨਾ ਅੰਦਰ ਆਓ ਹਾਂ ਜੁੱਤੀ ਪਿੱਛੇ ਕਰ ਲੋ ਬੈਠ ਗਿਆ ਸਭ ਮੁਸਲਮਾਨ ਖੜੇ ਨੇ ਸਭ ਮੁਸਲਮਾਨ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਭ ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰ ਤੂੰ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੁਣੋ ये गवर्नमेंट की जगह है मस्जिद है खाना खुदा ने बनाया थे शर्म कर अठे तू बैग भंग पीने अठे बैग तू 2 नंबर काम करने और मस्जिद का नाम दे रहे हैं शर्म कर
शर्म आनी चाहिए तेन ऐ काम किस तरह देखो तो नहीं मुझे बुजुर्ग है वो कह रहे हैं मस्जिद से बात करें ना वो कह रहे हैं यहाँ पे मस्जिद ये पहले मस्जिद नहीं ये मस्जिद है यहाँ बैठ के आप भंग पीते हैं आप भंग पीते गवर्नमेंट और ये देखे जी हमलावर हो रहे हैं नाजिन बाबा जी हमलावर हो रहे हैं वो कह रहे हैं मैं यहाँ ये मस्जिद है वो कह रहे हैं मस्जिद है आप इधर गलत बात करेंगे मुसलमान फैसले नहीं हम मुसलमान नहीं है गलत बात करें गलत फैज ये ऐसे फैज आपका नाम नहीं फैज आपका नाम क्या है आप नाम बताएं मुझे छोड़ दे आपसे आप बात है आपसे मैं आप बात नाम बताएं मुझे अपना नाज़िन ये सूरत हाल है जी यहाँ पर ये बैठ के बाबा जी लोगों को गुमराह कर रहे हैं और दीन इस्लाम का पता नहीं है और ये ऐसे लोग इस्लाम पर दबे हैं ये इस्लाम पर ऐसे लोग दबे हैं और ये हम मुसलमानों के लिए लम्हा फिक्री है और खुदारा उन माओं बहनों को ये मैसेज मैं पहुँचा रहा हूँ इस वीडियो के जरिए कि खुदारा ऐसे डोंगी बाबों के पास जाना छोड़ दें जिनको दीन इस्लाम का पता ही नहीं है और आप लोगों को वो मुख्तलिफ तरीक़ों से गुमराह कर रहे हैं और लूट रहे हैं तो खुदारा अपने पैसों को और अपने वक्त को बचाएं और ऐसे डोंगी बाबों के पास मत जाएं जिनको दीन इस्लाम का पता ही नहीं है तो ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है और ऐसे ही लोग दीन इस्लाम पर दबे हैं तो ये इंतज़ामिया करो और इंतज़ामिया को भी चाहिए कि ऐसे लोगों का खात्मा करें अब ये यहाँ बैठा हुआ है सरकारी जगह पर और बड़े बड़े खुद खुल के कह रहा है मुझे किसी का डर खौफ नहीं है यहाँ पर बैठ के वो भंग पीता है चट्स पीता है सारा बुरा काम वो बैठ के यहाँ पे करते हैं तो ये लम्हा है फिक्रिया नाज़रीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय से थोड़ा गा कीजिएगा अपने मेज़बान नई भट्टी को दीजिए इजाज़त और देखते रहिए देखो टीवी।